अस्सलामुअलैकुम। मैं शेफ़ मोहम्मद आसिफ फ्लेवर बादशाह की तरफ से मुखातिब हूँ जी। उम्मीद करता हूँ हमारे बहन भाई सब खैरियत से होंगे अपने अपने घरों में, और अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, खुश रहें। तो इसी दुआ के साथ ही आगे बढ़ते हैं और अपनी चलते हैं रेसिपी की तरफ। जैसे कि माशाल्लाह ईद आने वाली है, खुशियों की अल्लाह ताला सबके नसीब करे। और ये ईद पे हमने ज़रा मीठे को तरजीह दी है कि मैंने कहा अपने व्यूअर्स को मीठे की रेसिपी दे दें। तो ये पेठा कद्दू है जिसका हमने हलवा बनाना है, और माशाल्लाह ये खाया जाता है, सबको पसंद भी है, बहुत सारे लोग खाते हैं। और ये तकरीबन 1 किलो का 1.5 किलो का ये एक दाना मैंने लिया था, जिसको मैंने काट लिया है। काट के इसकी बीज वगैरह निकाल के स्किन उतार के इसके क्यूब्स बना के रख लिए हैं। उसके बाद हमारे पास हस्बे ज़रूरत शुगर डालेंगे। उसके बाद हमारे पास बड़ी खुशबू इलायची है, और ये नारियल है। इसमें आप डालना चाहें नारियल वगैरह तो डाल सकते हैं, ना डालें तो आपकी मर्ज़ी है। और हस्बे ज़रूरत इसमें घी डालेंगे। तो वीडियो हम लंबी करने के बजाय इससे कि हम डायरेक्टली चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। पैन हमने ले लिया है, गरम है, आग जल रही है। तो ये बिस्मिल्लाह करते हैं जी। ये लें जी। कोई इसमें अभी मैंने घी नहीं डाला, कुछ नहीं डाला, सिर्फ इसको हमने चढ़ा दिया इसमें। और इसकी ख़ासियत ये है कि ये मेरे पास 125 mg की क्वांटिटी से मैं ये चीनी है, ये शुगर डाल रहा हूँ इसी में। ये शुगर भी अभी ऐड हो जाएगी। और ये 2 से 3 इलायचियाँ जो है ये तोड़ के काट के या इनको दादड़ करके आप डाल दें इसमें। जैसे ये देखें मैं इसको तोड़ के डाल रहा हूँ ताकि ये बहुत अच्छी खुशबू आएगी और इसकी ज़बरदस्त जायका बनेगा इंशाल्लाह। तो ये इलायचियाँ हो गई हैं जी। बहुत ही ज़बरदस्त ये चीज़ है, आप घर में बनाया करें और खाया करें। अच्छा, यहाँ पे हम इसमें घी भी ऐड करेंगे, दिल चाहे तो आप इसके आगे भी कर सकते हैं, एंड में भी डाल सकते हैं। लेकिन अगर मैं अभी डालना चाह रहा हूँ क्योंकि घी की जो है असल पकाई में जब ये घी पक जाएगा, गर्म हो जाएगा, तो ये अच्छे खुशबू आएगी, इसकी जायका अच्छा आएगा। आप ऑयल पसंद करते हैं ऑयल डालें, देसी घी पसंद करते हैं देसी घी डालें, जो आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। आप जैतून भी डाल सकते हैं, मुख्तलिफ जितने भी ब्रांडेड ऑयल हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके डालने से फिर ये होगा कि ये सोने पे सुहागा हो जाएगा। ये बहुत कमाल का ज़बरदस्त इसका फ्लेवर, जायका और ताकतवर ये चीज़ है, ये आम चीज़ नहीं है। अच्छा, 1 चम्मच और ये 2 चम्मच, 2 टेबलस्पून मैंने भर के डाल दिए इसमें घी के। अच्छा, इसको हमने अब क्या करना है कि लो फ्लेम पे दम पे दे देना है। ये पकेगा, अपना पानी छोड़ेगा और इसी में इसने पकना है। और इंशाल्लाह जब ये पानी छोड़ेगा और नेक्स्ट प्रोसीजर फिर हम आपको दिखाते हैं। अभी 5 मिनट इसको दम देते हैं जी। गाइस बिस्मिल्लाह करते हैं जी। पंपकिन हमारा जो है ना काफ़ी हद तक देखें माशाल्लाह काफ़ी पानी इसने अपना छोड़ा हुआ है, और इसी पानी में इसको हमने गलाना है और इसी में इसको हमने मेल्ट करना है। और ये जैसे गल जाएगा तो इंशाल्लाह ये फिर इसको मेल्ट करके दिखाएंगे, मेल्ट हो जाएगा बड़ा आराम से। और ये बहुत ही ज़बरदस्त हलवा होता है, इसका आप बनाया करें और खाया करें। और जो ओल्ड एज लोग हैं उनके लिए तो ये ख़जाना है, उनको खाना चाहिए। और अल्लाह ताला ने हमारे लिए क्या क्या नेमत इस दुनिया में भेजी है माशाल्लाह, और हमें शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह ताला की नेमतों का। और इंजॉय करें। और मिलते हैं ब्रेक के बाद जी। वेलकम गाइस, बिस्मिल्लाह करते हैं जी। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त ये नरम व मुलायम हो चुका है। ये देखें गल चुका है, और ये पानी भी इसका काफ़ी ज़्यादा निकला हुआ है। इसमें हमने कोई अपनी तरफ से पानी कोई ऐड नहीं किया, ये इसका अपना पानी है। अब इसको हमने मज़ीद पानी ड्राई करना है इसी में, और इसको हमने बड़ी मिकदार है तो आप इसको बड़े किसी चॉपर में या किसी मतने के साथ आप इसको कर सकते हैं, या इसको आप इंग्लिश में क्या बोलते हैं बट मुझे नहीं पता, इससे भी आप
आराम से इसको यूं कर सकते हैं। ये बहुत अच्छे से ये इस तरह ये प्रेस हो जाएगा। जी वेलकम गाइस, माशाल्लाह ये मैश कर दिया है हमने इसको अच्छे से, और आंच भी मैंने तेज़ की है ताकि ये पानी इसका ड्राई हो और इसको भुनाई की तरफ हम ले जाए। बहुत ही ज़बरदस्त। इसमें हमने कोई कलर नहीं डाला। वैसे अगर आप कलर डालना चाहें तो आप क्या कहते हैं इसको, ऑरेंज कलर आप डाल सकते हैं, तो वो थोड़ा सा कलर ज़्यादा बढ़ जाएगा। बेसिकली इसकी जो ओरिजिनल कलर की शेप है वो ये ही है, और ये मेरा ख्याल है काफ़ी अच्छा है, ओरिजिनल में रहना चाहिए। तो जी वेलकम गाइस। तो ये माशाल्लाह जी हमने थोड़ा सा नारियल काट के इसमें ऐड कर दिया है, क्योंकि इसकी अच्छी खुशबू आएगी, और दिल चाहे तो आप ज़्यादा मेवा जात भी डाल सकते हैं, और अगर ना डालना चाहें तो भी कोई इशू नहीं है। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या क्या डाल सकते हैं इसमें। जी वेलकम गाइस, बिस्मिल्लाह करते हैं जी। देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त अच्छे से बुनाई कर रहे हैं इसकी, ताकि ये अच्छे से बुनाई हो जाए और इसका कच्चापन जो है वो ख़त्म हो जाए। जी गाइस माशाल्लाह, अभी बॉस कह रहे थे कि कुछ सुनाया जाए, तो मेरा ख्याल है कि कुछ सुना देते हैं, मतलब कुछ सॉन्ग। तो सॉन्ग से याद आया कि ईद आ रही है, तो ईद के लिहाज से हम कोई गाना गा देते हैं। ईद आ गई, ओ मेरा यार नहीं आया, ईद आ गई, ओ मेरा यार नहीं आया, ओ मेरा प्यार नहीं आया, ओ दिलदार नहीं आया, ओ ईद आ गई, ओ मेरा यार नहीं आया। जी हमारे दोस्तों आ जाओ जी, हलवा तैयार है और अपने व्यूवर्स को हम खिलाएंगे, और इसको डिश आउट करते हैं। बिस्मिल्लाह करते हैं जी। ज़बरदस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी वेलकम गाइस, बिस्मिल्लाह करें जी, आ जाएं फ्लेवर बादशाह के चैनल पे, और ये ज़बरदस्त हलवा आप खा जाएं, और इसकी जो तारीफ़ है वो आपके मुंह से सुनना चाहेंगे। अगर आप यहाँ नहीं आ सकते हैं तो प्लीज़ अपने घर बनाएं और इसका फ़ीडबैक दें हमें। और मुझे उम्मीद है कि ये आपको रेसिपी भी अच्छी लगी होगी, और आसान सी है। तो हमारी कोशिश होती है कि आसान से आसान डिशें ले आएँ और आसान से आसान करें उसको मज़ीद। मुश्किल नहीं करनी है, आसानी की तरफ ले चलना है हमें। और इसी के साथ इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर है, और अपने अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह ताला सबको खैरियत रखे और सेहत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी रेसिपी के साथ फिर हाज़िर होंगे। तब तक फ्लेवर बादशाह के चैनल से मोहम्मद आसिफ को और फ्लेवर बादशाह की टीम को इजाज़त दें, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।